Hey folks, welcome to Digimento Education. This is Analog Circuits and Electronics Lecture 12. Hopefully you must have gone through all the lectures that I covered before, from Lecture 1 to Lecture 11. If you haven't gone through, please go through them first and then hop on to this particular lecture. Otherwise you won't be able to get the real essence of what I'm going to cover in the forthcoming sessions. Please hit the like button if you really like the video, share and subscribe to our channel Digimento and write down your comments below in the comment section. Okay? Let's recapitulate what we covered in the last lecture. In the last lecture, we ended our discussion with the introduction to the wave shaping circuit, where I established the dichotomy between the linear wave shaping circuits and non-linear wave shaping circuits. I described you about them and we started off with the discussion of the high pass filter, which is one of the examples of linear wave shaping circuits. Okay, so let's quickly go through that first, and I will write down the formulas that we derived related to the high pass filter. Let's quickly go with that. So humne last year discussed kiya tha, first jo discuss kiya tha wo tha high pass filter. Okay, हाई पास फिल्टर का सर्किट जो था, इसमें जो वोल्टेज आउटपुट लिया जाता है वो हमेशा रेजिस्टर के अक्रॉस लिया जाता है. दिस इज़ बेसिकली योर इनपुट, दिस इज़ कैपेसिटर सी, दिस इज़ आर वोल्टेज, दिस इज़ द आउटपुट वोल्टेज. एंड वी डिराइव्ड सम फॉर्मूलाज इस ट्रांसफर फंक्शन. लेट्स राइट दैट. सो वी डिराइव्ड द वी ओ बाय वी आई एज, विच इज़ द गेन ए, वन अपॉन वन माइनस जे एफ एल बाय एफ, और यू कैन इवन राइट इट एज वन अपॉन वन माइनस जे ओमेगा एल बाय ओमेगा. ओमेगा एल इज बेसिकली द लोअर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी. यू कैन से एफ एल इज वन अपॉन टू पाई आर सी. एफ एल इज इक्वल्स टू वन बाय टू पाई आर सी इज ए 3 dB लोअर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी. लोअर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी वेयर द gain becomes 1 by root 2 times of the maximum value. Maximum value is being is 1. Okay, and we also wrote the phase of this thing is plus 10 inverse of FL by F. So at F is equal to FL, it provides a phase of 45 degree. Okay, so these were the some of the points. Is so we also saw that it's a gain response. With respect to gain response, looks something like this. With respect to the frequency, this is the gain, this is the frequency f, it goes something like this. This is the lower cutoff frequency fl. Okay, this is the frequency, this is gain a, the maximum value being 1, and at this it is 1 by root 2. Understand? So now in the last class, I basically left one question as a homework, where I asked you to basically consider a square wave which is given basically as an input to a high pass filter, and I asked you to predict the output. How would the output look like? Okay, hopefully you must have gone through that very carefully. So ab hum isme discuss karte hain ki let's say let vi be a square wave with a duty cycle of 50% duty cycle mein manta hu approximately. theek hai, to let's say ye aapka jo square pulse hai wo kuch is tarah se hai. Okay, let's say amplitude is basically 1 vm, and iska jo time period hai let's say t hai, और यू कैन से इट्स लेट्स से टी नॉट बाई टू, और जब ये ऑन है इट्स बेसिकली टी नॉट बाई टू, चूँकि 50% इसमें बोला गया है कि इसकी ड्यूटी साइकिल है, तो टी नॉट बाई टू. हम इसमें पल्स विड्थ दे सकते हैं. पल्स विड्थ क्या हो जाएगी इसकी, इसमें से इसकी पल्स विड्थ कितनी हो जाएगी, पल्स विड्थ विल बी इक्वल टू ड्यूटी साइकिल इंटू टी नॉट. दिस इज गोइंग टू बी योर पल्स विड्थ. इसमें पल्स विड्थ कितनी है, दैट विल ड्यूटी साइकिल इज 50%, विच इज 1/2 इनटू टी नॉट. सो टी नॉट बाय टू इज बेसिकली गोइंग टू बी द पल्स विड्थ. ओके, नाउ
capacitor basically charges and discharges through the resistance R. So in this case we can say that capacitor charges and discharges through resistor R. So RC times constant, so we have the time constant RC. Okay, now consider this particular circuit, this high pass filter ka circuit consider karte hain. Let's say this is VI, this is capacitance C, this is R and this is output VO. Theek hai, ab jo capacitor hai wo basically charge karega, let's say VI is equal to VM, let's say yahan jo iske across voltage aaya hai, we can say it as VC. VC jo voltage hai, that's basically across the capacitor C. Okay, so your output voltage will be equal to VI minus, if you apply the KVL in this particular loop in this fashion, you get VO as VI minus VC. VO is equal to VI minus VC. Ye hoga aapka output voltage. Theek hai? Now अब हम स्क्वायर इनपुट की बात करते हैं. हम डिस्कस करते हैं कि इसका जब हम स्क्वायर इनपुट अगर हम लोग इनपुट देंगे इस हाई पास फिल्टर के, तो इसका आउटपुट वेवफॉर्म कैसा दिखेगा. ठीक है, आउटपुट वेवफॉर्म आपका कैसा दिखेगा. मान लो ये स्क्वायर वेव हमने इनपुट पे दिया, लेट्स से दिस इज वी आई. ठीक है, इसकी एम्पलीट्यूड जो है लेट्स से इट इज वी एम. ठीक है, Vm कंसिडर करो और इसको हम लोग जीरो मानते हैं. ठीक है, नाउ लेट मी यूज रेड पेन टू डिनोट द आउटपुट वैल्यू. नाउ अब देखो, कंसिडरिंग आर सी टाइम कॉन्स्टेंट टू बी सफिशियंटली लार्ज, लेट्स से आर सी इज सो लेट्स से नॉट वेरी लार्ज, सिग्निफिकेंट मान लेते हैं. सो नाउ जब वी आई जीरो से एकदम से वी एम होगा, when VI basically changes from 0 to VM, जब VI VM होगा तो output voltage पे क्या होगा, output voltage कितना होगा. output voltage will be equal to VI minus VC. initially हम मानते हैं कि VC में charge 0 है. ठीक है, initially मानते हैं कि जो output capacitor के across जो voltage है that's basically 0. ठीक है, voltage 0 है तो इसका मतलब है कि जो output VO जो हो जाएगा वो एकदम से VM हो जाएगा. ठीक है, इनिशियल केस लेके चल रहे हैं. ठीक है, इनिशियली इतना ऐसा होगा कि आउटपुट वोल्टेज विल बी इक्वल टू वीएम. नाउ कैपेसिटर स्लोली स्टार्ट्स चार्जिंग स्लोली, ग्रेजुअली कैपेसिटर जो है चार्ज होगा. सिंस कैपेसिटेंस वैल्यू बेसिकली इंक्रीजेस, इन दिस केस कैपेसिटेंस वैल्यू बेसिकली इंक्रीजेस. यहाँ पे हम देख सकते हैं कि वी सी इंक्रीज होगा तो आपका आउटपुट वोल्टेज डिक्रीज होगा. आउटपुट वोल्टेज चूंकि वी आई जो है वो वी एम के इक्वल ही है. ओके, वी आई जो है वी एम के इक्वल ही है, तो आप देख सकते हो वी ओ विल बी इक्वल टू वी एम इस पोर्शन के लिए माइनस वी सी. वी सी इंक्रीज करेगा तो आपका आउटपुट वोल्टेज स्लोली स्लोली डिस्चार्ज होगा. डिस्चार्ज होते होते मान लो इस पॉइंट पे क्या हो रहा है, आपका वी आई जो है वो जीरो हो गया. वी आई चूंकि जीरो हो गया, अब ये देखो अभी इस पोर्शन पे इस पॉइंट पे वीसी कुछ होगा, कुछ वीसी वीची मतलब वीसी डैश है, कुछ वीसी वीसी ने कुछ वैल्यू अटेन की है. ओके, अब इस पॉइंट पे चूंकि वी आई जीरो हो गया तो आउटपुट वोल्टेज कितना हो जाएगा, माइनस ऑफ वीसी. जितना वीसी से गया है ये जो डिक्रीज हुआ है, दिस इज बेसिकली द आउटपुट वोल्टेज, दिस इज वीओ. ये जो डिक्रीज हुआ है कितने से डिक्रीज हुआ है, वो वीसी से डिक्रीज हुआ है. जितना वीसी में चेंज हुआ है उतने से डिक्रीज हुआ है, तो उतना ही नेगेटिव वैल्यू यहां पे आ जाएगी जब ये वीआई जो है वो जीरो होगा. ओके, उतना ही वीआई नीचे आ जाएगा. मतलब ये जो गैप है और ये गैप है वो सेम है, ये गैप है और ये गैप दोनों ही सेम है. अब वीआई जो है वो चूंकि जीरो हो गया, कैपेसिटर विल नाउ स्टार्ट डिस्चार्जिंग थ्रू द रेजिस्टेंस आर. कैपेसिटर जो है वो डिस्चार्ज करने लगे, मतलब कैपेसिटर के अक्रॉस वोल्टेज वो डिक्रीज करेगी. चूंकि डिक्रीज करेगी मतलब लेस एंड लेस नेगेटिव हो जाएगा, इट विल स्टार्ट मूविंग टुवर्ड्स जीरो. तो आपका वेरिएशन जो होगा इस पोर्शन में वो कुछ इस तरह से होगा. जैसे यहां पहुंचा उस समय फिर से
वही केस आ जाएगा व्हेन वीसी विल बी इक्वल टू जीरो, जब वीसी जब जीरो होगा तो आउटपुट वोल्टेज भी जीरो होगा इस केस के अंदर, व्हेन वीआई एकदम से वीएम होगा, अब वीआई यहाँ पे एकदम से प्लस वीएम हो गया तो वीओ विल बी इक्वल टू वीएम फॉर दिस पर्टिकुलर इंस्टेंट एंड देन अगेन सेम प्रोसेस विल टेक प्लेस. This is how the variations are going to look like. हाँ, हम इसमें कंसिडर कर रहे हैं कि जो आपका आर सी टाइम कॉन्स्टेंट है, जो आपका दिस इज द आउटपुट वोल्टेज इफ आर सी इज बेसिकली वेरी वेरी ग्रेटर देन द पल्स विड्थ. ठीक है, दिस टाइम पीरियड इज टी नॉट, दिस टाइम पीरियड इज टी नॉट, दिस इज ऑल्सो टी नॉट बाय टू. ओके, होपफुली आपको ये क्लियर होगा कि यहाँ पे आउटपुट वेरिएशंस कैसे हो रहे हैं. ठीक है, दिस इज बेसिकली द आउटपुट वोल्टेज. सो मैं कुछ पॉइंट्स लिख देता हूँ जिससे कि आपको समझने में आसानी होगी. इफ टाइम कॉन्स्टेंट, इफ टाइम कॉन्स्टेंट आर सी इज वेरी लार्ज, इज वेरी लार्ज देन कैपेसिटर, then capacitor charges or discharges slowly as a result VC and hence VO will increase or decrease or will increase or decrease at a slow rate. Okay, so output waveform will be almost similar to input that is wave shaping does not occur. ठीक है, अब चूंकि जो आउटपुट है वो बेसिकली ऑलमोस्ट सिमिलर है इनपुट के, तो यहाँ पे वेव शेपिंग इसमें नहीं दे रहा है. तो इसके लिए वेव शेपिंग करने के लिए आर सी टाइम कॉन्स्टेंट कम से कम होना चाहिए, जिससे कि चार्जिंग डिस्चार्जिंग बहुत फास्ट हो, बहुत फ्रीक्वेंटली हो. ठीक है, सो हम मान सकते हैं कि let's name this decrease in the voltage, in the output voltage as delta VO. तो ये भी delta VO ही होगा, same portion में decrease हुआ है delta VO. So let's say delta VO is basically the tilt. So it is the change in the output voltage at t is equal to 0 to t is equal to t naught by 2. So हम कह सकते हैं कि delta VO is basically same as change in the voltage across capacitor. मतलब कैपेसिटर इनिशियली जीरो वोल्टेज था, कैपेसिटर के अक्रॉस इनिशियली जीरो वोल्टेज था, तो उस टाइम टी नॉट बाई टू तक कितना वोल्टेज वी सी आएगा, दैट इज बेसिकली योर डेल्टा वी ओ. ठीक है ना, सो हम मानते हैं कि वी सी, सिंस कैपेसिटर की हम लोग चार्जिंग इक्वेशन लिख लेते हैं, कितनी हो जाएगी वी एम इंटू वन माइनस ई टू द पावर माइनस टी अपॉन आर सी, इज जनरल बेसिकली बेसिक एक्सप्रेशन ऑफ द चार्जिंग ऑफ ए कैपेसिटर. सो एट टी इज इक्वल टू, सो इन दिस केस चूंकि हायर ऑर्डर टर्म्स को हम नेगलेक्ट करते हैं, बट बाइनोमियल एक्सपेंशन जब करेंगे दिस विल बी वन माइनस टी अपॉन आर सी हो जाएगा, नेगलेक्टिंग द हायर टर्म्स. ठीक है, बेसिकली इसका बाइनोमियल एक्सपेंशन ही तो है, एक्सपोनेंशियल का जो जब हम एक्सपेंड करेंगे एक्सपोनेंशियल टर्म को तो यही होता है. तो वी गेट वी सी इज इक्वल टू वी एम टी अपॉन आर सी, दैट्स बेसिकली अ लीनियर वेरिएशन. ठीक है, क्योंकि आर सी इज वेरी वेरी लार्ज, एज आर सी इज वेरी वेरी लार्ज, यू कैन से
as RC is very very large. इसलिए हमने हायर ऑर्डर टर्म्स को नेगलेक्ट कर दिया, बिकॉज आर सी जो है वो डिनोमिनेटर में आ रहा था. जितनी ज़्यादा वैल्यू होगी वो जो एक्सपोनेंशियल, जब इसको जब एक्सपोनेंशियल एक्सपेंशन करते हैं, टेलर सीरीज एक्सपेंशन ऑफ एक्सपोनेंशियल एक्सप्रेशन, तो 1/RC² भी आता है, आर सी क्यूब भी आता है, तो वो वाले टर्म्स आपके नेगलेक्ट हो जाएंगे. सो टिल्ट, अब हम बात करते हैं टिल्ट की. टिल्ट इज डेल्टा वी ओ, दैट्स बेसिकली द कैपेसिटर वोल्टेज एट टी इज इक्वल टू टी नॉट बाय टू. यही तो वोल्टेज है, बिकॉज वी सी इनिशियली कितना था, जीरो था. फिर VC ने कितना वैल्यू चेंज कर लिया, T इज इक्वल टू T नॉट बाई टू. दैट्स बेसिकली योर परसेंटेज, दैट्स बेसिकली योर टिल्ट इन द आउटपुट वोल्टेज. ठीक है, तो दिस इज इक्वल टू VM T नॉट अपॉन 2RC. क्लियर, VM T नॉट अपॉन 2RC हो जाएगा. सो रिलेटिव टिल्ट कितना हो जाएगा, रिलेटिव टिल्ट विल बी इक्वल टू डेल्टा VO बाय VM इज बेसिकली रिलेटिव टिल्ट T नॉट अपॉन 2RC. T नॉट अपॉन 2RC हो जाएगा, और यू कैन से अ फ्रैक्शनल टिल्ट. और परसेंटेज टिल्ट कितना हो जाएगा, परसेंटेज टिल्ट विल बी इक्वल टू T नॉट अपॉन 2RC इनटू 100%. दैट्स बेसिकली योर परसेंटेज टिल्ट. T नॉट इज 1/FL एंड 1/RC इज 1/ωL. इन सबको रिप्लेस करोगे तो वी गेट πfL बाय F इनटू 100%. दैट्स बेसिकली योर परसेंटेज टिल्ट. ओके, दैट्स बेसिकली परसेंटेज टिल्ट. टिल्ट कब बढ़ेगा, कैसे बढ़ेगा, अगर फ्रीक्वेंसी को हम कम करते जाएंगे. ठीक है, टी नॉट को बढ़ाते जाएंगे, विच इज एफ नॉट हियर. एफ नॉट इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ द इनपुट. अंडरस्टैंड? सो अगर हम लिख सकते हैं कि इट इज द It is the percentage of tilt in the output. और इसको कह सकते हैं कि if the percentage tilt is very small, percentage tilt is very small, we can say that RC is very large. And output will almost be similar to the input, and consequently your output will be almost similar to the input. Understand? So case one was basically, this was the case one when we where RC is very large. RC time constant या फिर वेरी इज वेरी लार्ज. लेट्स डिस्कस द केस टू. अगर हम केस टू में इफ वी कंसिडर कि RC टाइम कॉन्स्टेंट इज वेरी वेरी स्मॉल, लेट्स से इफ RC इज वेरी स्मॉल, सो देर विल बी सब्सटेंशियल चार्जिंग एंड डिस्चार्जिंग एक्शंस टेकिंग प्लेस. ओके, सो इफ तब ये वेव शेपिंग सर्किट की तरह काम करेगा आपका हाई पास फिल्टर. इफ time constant RC is very small, which means that RC is smaller than the pulse width, is smaller than the pulse width, so capacitor charges and discharges frequently, तभी आपका वेव शेपिंग सर्किट की तरह काम करेगा. तो अगर हम देखते हैं, अगर इनपुट सिग्नल हमारे पास ये है, तो पहले केस के अंदर कैपेसिटर जो है वो चार्ज करेगा, बहुत फास्ट चार्ज करेगा, क्योंकि RC टाइम कॉन्स्टेंट इज वेरी वेरी स्मॉल. सो पहले तो VM हुआ, फिर जो चार्ज हो रही है बहुत फास्ट हो रहा है. ये आपका आउटपुट वोल्टेज है. ओके, ये आपका इनपुट वोल्टेज है. ठीक है, यहाँ पे नीचे हो जाएगा सेम पोर्शन से, फिर ये भी डिस्चार्ज जल्दी करेगा, फिर ये डिस्चार्ज जल्दी करेगा, फिर ये डिस्चार्ज जल्दी करेगा,
सो आप देख सकते हो कितना फास्ट हो रहा है काम. अब यहाँ पे ये वेव शेपिंग सर्किट की तरह काम कर रहा है. इन दिस योर हाई पास फिल्टर एक्ट्स एज वेव शेपिंग सर्किट. और कुछ आप सिमिलर कुछ चीज हम यहाँ से देख सकते हैं कि जो आपका हाई पास फिल्टर है इस बेसिकली जो जो आपका इनपुट स्क्वायर पल्स है इसको अप्रोक्सीमेटली इम्पल्सिस में कन्वर्ट कर रहा है. ठीक है ना, जो आपके स्क्वायर पल्स है उनको इम्पल्सिस में कन्वर्ट कर रहा है. तो हाई पास फिल्टर को हम बोल सकते हैं इट इज़ एक्टिंग एज अ डिफरेंशिएटर. सो योर हाई पास फिल्टर बेसिकली इज अ डिफरेंशिएटर. सो यहाँ से पॉइंट लिख सकते हैं कि द हाई पास फिल्टर डिफरेंशिएट्स द इनपुट वेव फॉर्म. हेंस हाई पास फिल्टर इज एक्टिंग एज अ डिफरेंशिएटर. सो आपका हाई पास फिल्टर बेसिकली एक डिफरेंशिएटर होता है. हाई पास फिल्टर इज ऑल्सो नोन एज फेज लीड कंपनसेटर. जब आप कंट्रोल सिस्टम्स पढ़ेंगे उसमें जब कंट्रोलर्स एंड कंपनसेटर्स आएगा तो उसमें दो तरह के कंपनसेटर्स होते हैं, एक फेज लीड कंपनसेटर एक फेज लैग कंपनसेटर. अगर अल्फा जो है विच इज पी बाय जेड रेशियो इज वेरी वेरी लेस देन वन, Z by P ratio very very less than 1 होगा तो that's basically will be a high pass filter or a phase lead compensator. That's one thing that you should know. तो इसके synonyms हैं high pass filter के, basically एक तो differentiator हो गया, एक दूसरा हो गया phase lead compensator. Got it? So आपको यहाँ पे excellent wave shaping की तरह ये काम कर रहा है. So इसके लिए आपका time constant जो है वो बहुत छोटा होना चाहिए जिससे कि चार्जिंग डिस्चार्जिंग बहुत ग्रेजुअल हो. ठीक है, अब दूसरा जो हम सर्किट डिस्कस करने वाले हैं वो है आपका लो पास फिल्टर. लो पास फिल्टर हम डिस्कस करने वाले हैं कि आपका लो पास फिल्टर दिखता कैसा है और होता क्या क्या फंक्शनिंग है उसकी. लो पास फिल्टर में बस थोड़ा सा ही चेंज होता है कि जो हम आउटपुट लेते हैं वो कैपेसिटर के अक्रॉस लेते हैं. आउटपुट इज टेकन अक्रॉस द कैपेसिटेंस. दिस इज आर, दिस इज कैपेसिटेंस सी, दिस इज वीओ. ठीक है, और इसका जब रिएक्टेंस लिखते हैं 1/j ωc होता है. ठीक है, सो ड्राइव करने की जरूरत नहीं है, सिंपल वोल्टेज डिवाइडर सर्किट लगाना है तो आपको इसका वोल्टेज सिंस लो पास फिल्टर है इसके हायर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी होगी ऑब्वियसली बात है. सो योर वीओ बाय वीआई जिसमें आएगा गेन 1/(1+j ω/ωh) हायर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी होगी सिंस लो पास फिल्टर. और कैन राइट 1+jf/fh वेयर fh इज इक्वल टू 1/(2πRC) and this is basically 3 dB upper cutoff frequency. Mod gain A will be equal to 1/√(1/f/fh) whole square. जो आपको phase provide कर रहा है that will be -tan−inverse(f/fh). So at f equal to fh पे it provides a phase shift of -45 degree का आपको फेज शिफ्ट प्रोवाइड कर रहा है एट हायर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी. ठीक है, सो अगर हम इसका रिस्पॉन्स कर्व देखें दिस इज द गेन ए, दिस इज द फ्रीक्वेंसी एफ. ओके, सो सिंस इट इज एक्टिंग एज अ हाई पास फिल्टर यो इसका रिस्पॉन्स कुछ ऐसा होगा. दिस इज बेसिकली योर वैल्यू 1 and this is 1/√2 times of the maximum value. This is your FH, higher cutoff frequency. ठीक है, जहाँ पे आपका जो है 1/√2 times of the maximum value हो जाए वहाँ पे वो कट ऑफ हायर कट ऑफ फ्रीक्वेंसी है. ठीक है, नाउ
सेम चीज देखते हैं कि ये आपका आइडियल वेव शेपिंग सर्किट के वेव शेपिंग सर्किट की तरह कैसे काम कर सकता है, क्या डिफरेंसेस हैं हाई पास फिल्टर और क्या चेंजेस हैं हाई पास फिल्टर के कंपैरिजन में कि ये वेव शेपिंग सर्किट की तरह काम करें। वही सेम केस लेते हैं, लेट योर वी आई बी अ स्क्वायर पल्स ऑफ ड्यूटी साइकिल ऑफ 50%, 50% की ड्यूटी साइकिल है, हम वही कंसिडर करते हैं। इनिशियल केस में लेट अस कंसिडर कि इसका जो आरसी टाइम कांस्टेंट है वो बहुत छोटा है। लेट अस से दिस इज बेसिकली, लेट्स से दिस इज वीआई, दिस इज वीएम, ओके। सो यहाँ इनपुट से हम कह सकते हैं कि वीओ इज व्हाट, वीओ विल बी इक्वल टू वीसी, तो हम ये कह सकते हैं कि वीओ विल बी इक्वल टू वीसी। इसमें ध्यान रखने वाली बातें हैं कि वीओ विल बी इक्वल टू वीसी इन दिस केस। सो एज व्हेन योर वी आई बिकम्स इक्वल टू वी एम, कैपेसिटर स्टार्ट्स चार्जिंग, विच मीन्स दैट वी सी भी इंक्रीज करेगा तो उसके रिस्पॉन्स में वी ओ भी इंक्रीज करेगा। इसका मतलब है कि अगर वी सी इंक्रीज कर रहा है तो आपका वी ओ भी इंक्रीज करेगा। तो इस केस के अंदर नाउ लेट अस कंसिडर आर सी, लेट्स कंसिडर केस वन, केस वन व्हेन आर सी इज वेरी स्मॉल, आर सी इज वेरी लेस देन टी नॉट बाई टू, this is t naught by 2, this is also t naught by 2. So we are considering that RC is very very less than pulse width which is t naught by 2. So RC चूंकि बहुत छोटा है तो charging discharging बहुत fast होंगी। When VI becomes VM, so VC will start to increase, it will charge through resistance R. R के across, R के through ये charge करेगा। So अगर RC time constant बहुत छोटा है, RC time constant अगर बहुत छोटा है तो आपका जो सर्किट, जो आपका आउटपुट है वो कुछ ऐसा दिखाई देगा, ठीक है, वो कुछ ऐसा दिखाई देगा। ये यहाँ पे डिस्चार्जिंग भी बहुत ही पास में होगी, डिस्चार्जिंग हो रही है, ये आपका चार्जिंग भी बहुत ही नॉमिनल चेंज दिखाई देगा इनपुट के कंपैरिजन में, ठीक है, इट विल लुक समथिंग लाइक दिस। ये आपका आउटपुट वेव फॉर्म होगी, ठीक है, दिस इज बेसिकली योर वी ओ इज इक्वल टू वी सी। सो इफ आर सी इज वेरी वेरी लेस देन पल्स विड्थ विच इज टी नॉट बाई टू, सो आउटपुट वेरिएशंस विल बी सिमिलर टू इनपुट वेरिएशन। So this filter does not act as a perfect wave shaping circuit. हाई पास फिल्टर केस में उल्टा था, हाई पास फिल्टर में अगर हमने आरसी टाइम कॉन्स्टेंट कम लेते हैं तब वो वेव शेपिंग सर्किट, परफेक्ट वेव शेपिंग सर्किट की तरह एक्ट करता है, बस इस केस में नहीं हो रहा बिकॉज इसमें चार्जिंग डिस्चार्जिंग बहुत ही ज्यादा स्लो हो रही है, ठीक है, बहुत ज्यादा फास्ट हो रही है। तो इसमें दो टर्म्स आते हैं, एक होता है राइज टाइम, अगर हम राइज टाइम की बात करें विच इज बेसिकली और राइज टाइम वो टाइम होता है when basically your output wave varies from 10% to 90% of the maximum value. So rise time की definition लिख लेते हैं, ये क्या होता है कि rise time वो time होता है time taken by a waveform to increase from 10% to 90% of the maximum value, okay, which is basically from 0 to 0.1 VM to 0.9 VM, वो आपका rise time होता है। Next is basically your fall time. Fall time. So it is a time taken
by waveform to decrease from 90% to 10% of maximum value. ठीक है, so TR is equal to TF is 2.2 T. 2.2 time constant is RC, or you can write it as 0.35 by FH. FH is basically your higher cutoff frequency. This is basically your rise time. Okay, अगर हम इसका दूसरा केस कंसिडर करते हैं, क्योंकि ये चीज़ समझ में आ गई होगी, होपफुली यू मस्ट हैव अंडरस्टूड इट प्रॉपरली. सो अगर हम केस टू की बात करें कि आर सी टाइम कॉन्स्टेंट इज लार्ज. सो अगर हम बोले कि आर सी इज वेरी वेरी ग्रेटर देन टी नॉट बाय टू, तब क्या अफेक्ट होगा, तब क्या आउटपुट वेवफॉर्म होगी. Let's just quickly have a look at that. मान लो कि इनपुट वेवफॉर्म ये है, ये आपकी इनपुट वेवफॉर्म है. दिस इज वी एम, दिस इज जीरो, दिस इज बेसिकली अ वी आई. तो आर सी टाइम कॉन्स्टेंट चूंकि बहुत ज्यादा होगा, तो इट विल टेक टाइम फॉर द कैपेसिटर टू चार्ज एंड डिस्चार्ज. और ये कंसिडर करना रिलेशन जरूरी है कि वीओ विल बी इक्वल टू, वीओ इज इक्वल टू वी सी. अंडरस्टैंड? सो जब ये इनिशियली जीरो होगा तो ये चार्ज करेगा, इनिशियली आपका कैपेसिटर चार्ज करेगा. टाइम कॉन्स्टेंट जो कि बहुत ज़्यादा है, तो ये देखो ये आपको फिर देन डिस्चार्ज करेगा, फिर चार्ज करेगा, फिर डिस्चार्ज करेगा, फिर चार्ज करेगा, एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ. दिस इज बेसिकली योर आउटपुट वी ओ इज इक्वल टू वी सी. तो आप देख सकते हैं कि हेयर द फिल्टर acts as a perfect wave shaping circuit. Okay, और आप देख सकते हैं कि it's basically integrating the input waveform. The filter integrates the input waveform. Hence, we can say low pass filter acts as an integrator. Okay? और जब आप कंट्रोल सिस्टम्स पढ़ेंगे, जब कंपनसेटर्स एंड कंट्रोलर्स एंड कंपनसेटर्स पढ़ेंगे, लो पास फिल्टर इज नथिंग बट फेज लैग कंपनसेटर एंड इंटीग्रेटर आपके सिनोनिम्स हैं लो पास फिल्टर के. वो बात की बात है, वो आप उसमें पढ़ेंगे. तो ये थे आपके लीनियर, बेसिकली आप ये बेसिकली आपके थे लीनियर वेव शेपिंग सर्किट्स. लेट्स मूव ऑन टू द नॉन लीनियर वेव शेपिंग सर्किट्स. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस पर काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं. मल्टीट्यूड ऑफ क्वेश्चन कैन बी designed from this particular topic and can be thrown to you in thrown in front of you in the examinations by the examiner in order to test your skills to skills of analyzing the circuit which is presented to you. So hum karte hain baat non linear wave shaping circuit. नॉन लीनियर वेव शेपिंग सर्किट्स की हम बात करते हैं. ओके, नॉन लीनियर में बेसिकली नॉन लीनियर एलिमेंट्स इनकॉर्पोरेट होते हैं. फॉर एग्जांपल यू हैव डायोड. फॉर एग्जांपल डायोड की बात करें, पीएन जंक्शन डायोड इसमें इनकॉर्पोरेट होता है. फर्स्ट जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है क्लिपर से. एज ऑन द नेम यू कैन ईजली गेस दैट क्लिपर इज बेसिकली यूज टू क्लिप the input clip the input voltage at a particular voltage level. मतलब इसको जो आपको input voltage दिया गया है उसको अगर clip करना है, उसको अगर काटना है, so हम लोग clipper का इस्तेमाल करते हैं. let's just write a definition of this circuit. So basically it's a non-linear
नॉन लीनियर सर्किट विच कैन कट कट और रिमूव रिमूव अनवांटेड पार्ट ऑफ द सिग्नल. ठीक है, एप्लीकेशंस क्या होती हैं इसकी, जैसे हम देख लेते हैं कि इसकी एप्लीकेशंस क्या होती हैं, हम क्लिपर क्यों इस्तेमाल करते हैं. ठीक है, एप्लीकेशंस लेट जस्ट जॉग देम डाउन. फर्स्ट, क्लिपर इज यूज्ड टू लिमिट लिमिट एम्पलीट्यूड amplitude of a signal. Therefore, it is also called as amplitude limiter. Amplitude limiter. इसको amplitude limiter भी कहते हैं. For example, आपका input voltage variation जो है, let's say this is your VI, this is your time t. ठीक है, मानो जो है वो आपका इनपुट जो है वो ऐसे वेरी कर रहा है विद से प्लस 15 वोल्ट से माइनस 15 वोल्ट लेट से. इसको अगर क्लिपर के थ्रू पास कराएंगे, क्लिपर के थ्रू पास कराएंगे, जैसे मान लो कि हमें डिजायर्ड जो है वेरिएशन जो चाहिए वो माइनस 5 टू प्लस 10 वोल्ट चाहिए, सो वी कैन ईजली डू दैट. वी कैन बेसिकली ईजली डू दैट. दिस इज प्लस 10 माइनस 5 वोल्ट. दिस इज हाउ इट वर्क्स. क्लिप कर दिया अनवांटेड अनवांटेड प्लस 5 वोल्ट्स को और अनवांटेड माइनस 10 वोल्ट्स को उसने क्लिप कर दिया. सेकंड एप्लीकेशन ये है इसकी कि क्लिपर क्लिपर इज यूज्ड टू एलिमिनेट नॉइज फ्रॉम पल्स from pulse waveform in the digital communication. जब आप बिट स्ट्रीम भेजते हैं, आपने जैसे पढ़ा होगा कम्युनिकेशन सिस्टम्स में, जब हम बिट स्ट्रीम भेजते हैं तो उसमें नॉइज इफेक्ट आ सकती है, उसके एम्पलीट्यूड को चेंज कर सकती है. दैट्स वाई वी बेसिकली गो फॉर द थ्रेशोल्ड कंपैरेटर और रीजनरेटिव रिपीटर्स हम यूज़ करते हैं, जिसकी वजह से वी कैन डिसाइड ऑन कि कौन सा सिंबल हमारे पास आया है, इधर इट इज अ प्लस वन और जीरो. क्लिपर से भी हम पास करा सकते हैं उस सिग्नल को एंड वी कैन एलिमिनेट द नॉइज. जब ऐसे मान लो डिजिटल कम्युनिकेशन में सिग्नल को भेजा गया, चैनल के थ्रू भेजा गया, सो हमारे पास सम नॉइज आ सकती है, विल बी समथिंग लाइक दिस. ठीक है, क्लिपर के थ्रू पास कराओगे, क्लिपर के थ्रू अगर पास कराया तो वी कैन गेट द नॉर्मल सिग्नल बैक. दिस इज हाउ इट फंक्शंस. दिस इज दी आर द एप्लीकेशंस ऑफ ए क्लिपर. सो क्लिपर के दो पार्ट, दो तरीके होते हैं. दे आर टू वेज इन विच वी कैन डिजाइन अ क्लिपर. क्लिपर दो तरीके से हम डिजाइन कर सकते हैं. फर्स्ट वन इज अ सीरीज क्लिपर एंड द सेकेंड वन इज अ शंट क्लिपर. ओके, शंट क्लिपर एंड सीरीज क्लिपर. शंट क्लिपर में जो आउटपुट वोल्टेज है इज मेजर्ड, आउटपुट वोल्टेज इज मेजर्ड इन शंट विद डायोड. ओके, जो आउटपुट वोल्टेज है वो शंट में मतलब आउटपुट वोल्टेज के शंट में मेजर किया जाता है. सीरीज में वीओ इज टेकन इन सीरीज विद डायोड. ओके, ये डिफरेंस होता है, बेसिक डिफरेंस होता है कि इसमें शंट डायोड के अक्रॉस जब वोल्टेज हम मेजर करते हैं दैट्स बेसिक लाइक शंट क्लिपर, और वोल्टेज को अगर सीरीज में डायोड के सीरीज में अगर नापते हैं दैट्स बेसिकली योर सीरीज क्लिपर. ठीक है, सो इसमें अब हम देख लेते हैं दोनों के टाइप्स देख लेते हैं, सीरीज क्लिपर एंड शंट क्लिपर. तो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट्स स्टार्ट ऑफ विद द शंट क्लिपर. ठीक है, शंट क्लिपर बात करते हैं. शंट क्लिपर के भी दो पार्ट्स होते हैं, सब पार्ट्स होते हैं. फर्स्ट वन इज अ पीक क्लिपर और पॉजिटिव क्लिपर.
पॉजिटिव क्लिपर, पॉजिटिव पीक क्लिपर बोल सकते हो, कि मतलब पॉजिटिव पीक को क्लिप करना है, पॉजिटिव पीक क्लिपर तभी बोलते हैं, पॉजिटिव क्लिपर भी बोल सकते हो, पॉजिटिव पीक क्लिपर भी बोल सकते हो. इट्स बेसिकली अ सर्किट, सर्किट विच रिमूव्स दैट पार्ट ऑफ इनपुट विच लाइज अबव द रेफरेंस वोल्टेज लेवल. ठीक है, सो नॉर्मल पॉजिटिव पीक क्लिपर जो है वो आपका कुछ सर्किट जो डायग्राम है वो कुछ ऐसा दिखता है. दिस इज वी आई, दिस इज रेजिस्टेंस आर, एंड दिस इज बेसिकली अ डायोड, एंड यहाँ पे रेफरेंस वोल्टेज दिया. दिस इज वी आर रेफरेंस वोल्टेज एंड दिस इज द आउटपुट वोल्टेज. सो ये बेसिकली शंट क्लिपर है बिकॉज वोल्टेज जो हम ले रहे हैं वो डायोड के अक्रॉस ले रहे हैं. ठीक है, दैट्स बेसिकली अ पॉजिटिव रेफरेंस एंड दिस इज अ नेगेटिव रेफरेंस. अंडरस्टैंड? सो आर इज बेसिकली अ लिमिटिंग और करंट लिमिटर बोल सकते हो, लिमिटिंग रेजिस्टर बोल सकते हो, लिमिटिंग रेजिस्टर. जनरली जो आर होता है दैट्स बेसिकली टेकन इक्वल टू द ज्योमेट्रिक मीन ऑफ द फॉरवर्ड रेजिस्टेंस एंड रिवर्स रेजिस्टेंस ऑफ द डायोड. इन जनरल जो चॉइस की जाती है वो फॉरवर्ड रेजिस्टेंस एंड रिवर्स रेजिस्टेंस ऑफ द डायोड के ज्योमेट्रिक मीन के इक्वल लिया जाता है. ओके, दैट्स बेसिकली द एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन कि परफेक्ट रिजल्ट्स जो मिलते हैं दैट्स ऑब्टेन्ड व्हेन द लिमिटर रेजिस्टेंस इज इक्वल टू द ज्योमेट्रिक मीन ऑफ द फॉरवर्ड रेजिस्टेंस एंड द रिवर्स रेजिस्टेंस ऑफ द डायोड. फॉर एग्जाम्पल यू हैव फॉरवर्ड रेजिस्टेंस ऑफ 25 ohms एंड रिवर्स रेजिस्टेंस ऑफ 4 mega ohms. So then your R will be equal to 25 into 4 into 10 to the power 6 will be equal to 10 kilo ohm. So it iske barabar liya jana chahiye aapka limiter resistance. Theek hai, this is the first convention that you should know. So iske ab cases dekhte hain. Ab ye analysis bahut zyada important hai, aapko ye dhyan rakhna hai. First case, if VI is greater than VR. अगर VI positive है and if VI is greater than VR, जो हम analysis करते हैं diode को initially off लेके करते हैं. Let's perform initially हम diode को off लेके करते हैं. आपका जो analysis होता है सभी diodes को off लो, then हम मतलब सभी diode को reverse bias करो, तब हम analysis perform करते हैं. तो जब हम इसको ऑफ करेंगे, जब हम इस डायोड को ऑफ करेंगे, दिस विल बी ओपन सर्किटेड. यहां जो वोल्टेज जाएगा इस नोड पे दैट विल बी इक्वल टू वी आई. सो इफ वी आई इज ग्रेटर देन वी आर, अगर इनपुट वोल्टेज रेफरेंस वोल्टेज से ज्यादा है तो क्या होगा? इफ वी आई इज ग्रेटर देन वी आर, तो जो ये आपका डायोड है दिस विल बी फॉरवर्ड बायस्ड. डायोड इज फॉरवर्ड बायस्ड एंड शॉर्ट सर्किटेड. हम बाय डिफॉल्ट डायोड को आइडियल कंसिडर कर रहे हैं, तो जो आपका इनपुट वोल्टेज है वी आई, जो आपका सर्किट है कुछ ऐसा दिखाई देगा. ठीक है, दिस इज द आउटपुट वोल्टेज वीओ, दिस इज वी आर. इस केस के अंदर हम कह सकते हैं वीओ विल बी इक्वल टू वी आर. आपका वीओ जो है वो क्लिप हो जाएगा, वो वी आर पे क्लिप हो जाएगा. ठीक है, अंडरस्टैंड? और सेकंड जो केस लेते हैं, आपको समझ में हो गया? मैं इसका जो कुछ क्वेश्चंस एग्जांपल सॉल्व कराऊंगा जिससे कि आपको और ज्यादा क्लैरिटी मिल जाएगी कि हम इसकी एनालिसिस ऐसे सर्किट्स के जिसमें डायोड्स इन्वॉल्व्ड हो, जिसमें क्लिपर सर्किट्स इन्वॉल्व्ड हो, उनका एनालिसिस किया कैसे जाए. अगर मैं कुछ एग्जांपल सॉल्व कराऊंगा उससे आपको और ज्यादा क्लियर हो जाएगा. ठीक है, सेकंड एग्जांपल लेते हैं. इफ इफ
VI is less than VR. अगर VI जो है वो अगर VR से कम है, हमें नॉर्मल डायोड ले रहे हैं, ज़ीनर डायोड नहीं ले रहे, ठीक है, तो इसमें आपका ज़ीनर वोल्टेज का कोई मतलब आता नहीं है, ब्रेकडाउन रीजन का कोई मतलब नहीं आता, नॉर्मल रिवर्स बायस होगा. इफ VI इज लेस देन VR, अगर VI यहाँ पे VI आएगा, VI अगर लेस देन VR है तो दिस डायोड विल बी रिवर्स बायस्ड. डायोड इज रिवर्स बायस्ड एंड ओपन सर्किटेड. सो आपका जो सर्किट है वो कुछ इस तरह से दिखाई देगा. दिस इज रेजिस्टर R, दिस इज ओपन सर्किटेड, दिस इज योर वोल्टेज VR एंड दिस इज द आउटपुट वोल्टेज. सो हम कह सकते हैं कि VO विल बी इक्वल टू VI. आपका इनपुट वोल्टेज, क्योंकि करंट तो फ्लो करेगी नहीं, I विल बी इक्वल टू जीरो, दिस विल बी, यहाँ पे जो वोल्टेज आएगा वो VI के क्रॉस आएगा, तो आउटपुट वोल्टेज विल फॉलो योर VI. सो अगर हम सर्किट की बात करें, सो लेट्स ड्रॉ द वेव फॉर्म, सो दैट साइनसोइडल वेव फॉर्म को अगर हम इनपुट देते हैं सो आपका कुछ ऐसा दिखाई देगा. देखो मान लो कि आपका इनपुट वोल्टेज है एंड लेट अस से दिस इज योर वी आर एंड दिस इज लेट्स से योर वी एन, दिस इज वी इनपुट. जो आपका आउटपुट वोल्टेज होगा, लेट मी डिनोट इट विद रेड. आउटपुट वोल्टेज होगा व्हेन वी आई, ये हम लेते हैं व्हेन वी आर इज पॉजिटिव, ठीक है, वी आर को हमने पॉजिटिव लिया है. तो व्हेन वी आर, व्हेन वी आई इज लेस देन वी आर, सो वी ओ विल बी इक्वल टू वी आई. लेकिन जब वी आई, व्हेन वी आई इज ग्रेटर देन वी आर, सो आउटपुट वोल्टेज विल बी इक्वल टू वी आर. आपका आउटपुट वेव फॉर्म कुछ इस तरीके से दिखाई देगा. दिस इज योर वीओ, ठीक है. ये तो केस था कि व्हेन वीआर इज पॉजिटिव, वीआर पॉजिटिव है ना. दूसरा केस लेते हैं व्हेन वीआर इज नेगेटिव. वीआर जब नेगेटिव होगा तो आपको आउटपुट वेव फॉर्म कैसा दिखाई देगा. दिस इज वी आई, हम लोग इनपुट वेव फॉर्म ही लेके चलते हैं. वी आर नेगेटिव है, रेफरेंस वोल्टेज आपका नेगेटिव है. दिस इज लेट्स से माइनस रेफरेंस वोल्टेज वी आर. लेकिन जो डिस्कशन हुआ था केसेस का वो सेम रहेगा. व्हेन वी आई इज ग्रेटर देन माइनस, जो व्हेन वी आई इज ग्रेटर देन वी आर, तो फॉरवर्ड बायस रहेगा. तो ये आपको इसको व्हेन VI is greater than minus VR, तो यहाँ पे क्लैंप हो जाएगा और आपका सर्किट कुछ इस तरीके से, जो वेवफॉर्म होगा आउटपुट वेवफॉर्म वो कुछ इस तरीके से दिखाई देगी. When VR is negative, this is the output voltage, ठीक है, this is how it looks. So अगर हम ट्रांसफर करैक्टरिस्टिक्स की बात करें, ट्रांसफर करैक्टरिस्टिक्स इज बेसिकली द आउटपुट VO versus VI. It's a plot between output and input voltages, first came when VR is positive. जब VR positive होगा तो आपका जो transfer characteristics है, this is VO and this is VI, ठीक है, this is VR, this is also VR. तो आपका आउटपुट वेव फॉर्म कुछ इस तरीके से दिखाई देगा. When VO, when VI is greater than VR, the output voltage will be clamped to VI. और when VI is less than VR, it will follow VI. ठीक है, this will be VO is equal to VI. This will be VO is equal to VR. ठीक है, दिस इज द केस व्हेन वी ओ, व्हेन वी आई लेस देन वी आर, एंड दिस इज द केस व्हेन वी आई ग्रेटर देन वी आर. ठीक है, दिस इज द ट्रांसफर करैक्टरिस्टिक्स.
यहाँ पे लीनियर वेरिएशन है बिकॉज वी ओ इज इक्वल टू वी आई. दूसरा केस व्हेन वी आर इज नेगेटिव. वी आर जब नेगेटिव होगा तो इसका आउटपुट वेव फॉर्म कैसा दिखाई देगा, वो कुछ इस तरीके से होगा. वी ओ दिस इज वी आई, ओके दिस इज माइनस वी आर, दिस इज माइनस वी आर. वैन वी आई इज ग्रेटर देन माइनस वी आर, सो ये वैन वी आई इज ग्रेटर देन माइनस वी आर, सो वी ओ विल बी इक्वल टू वी आई. दिस विल बी क्लैम्प्ड टू, दिस विल बी क्लैम्प टू. देखो वैन वी आई इज लेस देन माइनस वी आर, वेन वी आई इज लेस देन माइनस वी आर, सो वी ओ विल बी इक्वल टू वी आई. मतलब यहां तक ये वी आई लीनियर वेरिएशन होगा, ठीक है. वेन वी आई इज ग्रेटर देन माइनस वी आर, वेन वी आई इज ग्रेटर देन माइनस वी आर, इट विल बी क्लिप्ड टू वी आर. आउटपुट वोल्टेज जो है वो इसके अबाउट क्लिप हो जाएगा. दिस इज द पोर्शन वेन वी ओ इज, वेन वी ओ इज लेस देन माइनस वी आर, and this is the portion when VO, sorry, when VI is less than minus VR, and this is the portion when VI is greater than minus VR. ठीक है, this is VI less than minus VR, and this is when VI greater than minus VR. Okay, these are transfer characteristics. I will dive into these concepts with the greater depth in the next lecture. Till then, please go through this lecture very carefully and try to understand each and every nuance of it. बाकी next lectures में मैं examples भी solve कराऊंगा जो कि आपको और clarity देंगे कि आपको ये output characteristics और waveform और transfer characteristics कैसे draw करनी है, analysis कैसे करना है आपको circuit का. Thank you very much.